दोस्तों, कल मेरी दीदी को लड़के वाले देखने आते हैं, लेकिन हमारे घर में कोई सोफा नहीं होता है। इसलिए वे पापा की बेइज्जती करके चले जाते हैं। यह बात दीदी को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है। उनको बहुत गुस्सा आता है। इसलिए मेरी दीदी सोचती है कि मैं खुद ही घर में सोफा बना देती हूँ। इसलिए वह सोफा बनाने लग जाती है। दोस्तों, मेरी दीदी का सोफा पूरा होने ही वाला है उसे देखने से पहले। अरे अरे बच्चे, रुक जा। अभी तू मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर और कमेंट में जय मां पार्वती लिख दे। मैं तेरे सारे दुख दर्द दूर कर दूंगी। यह मेरा वचन है। देखिए दोस्तों, मेरी दीदी ने कितना सुंदर सोफा बना दिया। ऐसा सोफा तो उन लड़के वालों ने देखा भी नहीं होगा।